إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما محترم و مکرم سامعین کرام، خواتین اسلام اور عزیز بچوں، سب سے پہلے اللہ رب العالمین کی تعریف ہو جو ہر قسم کی تعریفات کے لائق ہے، جو ذرے ذرے کا مالک ہے، جس نے ایک مقصد کے تحت دنیا کے اندر ہم کو بھیجا ہے، اور پھر ایک وقت ایسا آئے گا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے پاس بلا لے گا اور ہمارے ہر عمل کا ہم سے حساب لیا جائے گا. تمام نبیوں پر، خصوصاً جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بے شمار درود و سلام کا تحفہ ہو، جن کے ذریعے سے اسلام جیسی عظیم نعمت ہم تک پہنچی صلی اللہ علیہ وسلم. محترم حضرات، آج جس موضوع پر مجھے بات کرنی ہے وہ موضوع ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کی نمازوں میں خشوع اور خضوع کے چند واقعات. دیکھیے، اسلام کے اندر بہت ساری عبادتیں ہیں، بلکہ ایک مسلمان اگر پوری زندگی اپنی کتاب و سنت کے مطابق گزارے تو اس کی پوری زندگی عبادت ہے، اور اس زندگی کے اندر کچھ خاص عبادتیں بھی بتائی گئی ہیں. بھئی حج ہے، عمرہ ہے، روزے ہیں، فلاں ہے، فلاں ہے، بہت ساری عبادتیں ہیں، لیکن ان تمام عبادتوں میں نماز ایک ایسی عبادت ہے جس کو یہ امتیاز حاصل ہے، یہ امتیاز حاصل ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جب ہر عبادت کو دنیا کے اندر بھیجا، روزہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے اندر تھے، یہیں زمین پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کو بھیج کر کے کہا کہ یہ عبادت کرنی ہے، زکوٰۃ ہے یہ عبادت کرنی ہے، سب دنیا کے اندر، لیکن نماز ایک ایسی عبادت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پاس بلا کر کے پھر یہ دیا کہ یہ عبادت کرنی ہے. تو نماز کو یہ خصوصیت حاصل ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نماز کو اسپیشل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کرا کر کے پھر وہاں پر دیا بطور تحفہ. تو نماز ہی عبادت ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ دوسری عبادتیں جو ہیں وہ کسی نہ کسی سچویشن میں رد ہو جاتی ہیں، یعنی ساقط ہو جاتی ہیں. جیسے زکوٰۃ ہے، زکوٰۃ ہر آدمی کو نہیں دینا، جو زکوٰۃ دینے کا مستحق ہے، لائق ہے، صاحب نصاب ہے، وہ زکوٰۃ دے گا، ہر آدمی زکوٰۃ نہیں دے سکتا ہے. حج وہ آدمی کرے گا کہ جو حج کرنے کی استطاعت رکھتا ہے وہ حج کرے گا. روزہ اگر کوئی آدمی ایسا ہے روزہ نہیں رکھ سکتا، بہت بیمار ہے، روزہ رکھے گا مر جائے گا، معاف ہے، روزہ مت رکھو، اپنی جگہ پر فدیے میں کھانا کھلا دیا کرو. لیکن نماز ایک ایسی عبادت ہے کہ جب تک ہوش باقی ہے، آدمی بے ہوش نہ ہو، بس ہوش باقی ہے، کسی بھی سچویشن میں ہو، نماز معاف نہیں ہے. یہاں تک کہ اگر وہ جنگ کر رہا ہو تو جنگ والی سچویشن میں بھی معاف نہیں ہے. صحابہ کرام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب جنگ کے لیے جاتے تھے تو وہاں پر بھی نماز معاف نہیں تھی. نماز کا وقت آیا، آدھی فوج لڑے، آدھی فوج نماز پڑھے، پھر یہ جو نماز پڑھی تھی فوج یہ جا کر لڑے، جو نہیں پڑھی تھی وہ آ کر کے پڑھے. ہوش و حواس قائم ہے، نماز معاف نہیں ہے. کھڑا ہو کر نہیں پڑھ سکتا، بیٹھ کر پڑھے، بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتا، لیٹ کر پڑھے، لیٹ کر نہیں پڑھ سکتا، اشارے سے نماز پڑھے، مگر نماز پڑھے. یہ نماز کی اہمیت ہے. ان بے شمار فوائد میں سے
अहमियतों में से नमाज के, एक अजीम फ़ायदा अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद के अंदर सूरह अल अनकबूत के अंदर इरशाद फरमाई। अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, इन सलात तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर, कि बेशक नमाज तुम्हें बेहयाइयों से और बुराइयों से रोकने वाली है। नमाज की एक ख़ास बात यह है कि इंसान को, पढ़ने वाले को, कायम करने वाले को नमाज बेहयाई और बेहयाई मुनकर बेशर्मी की बातों से रोक देती है नमाज। अब सवाल यहां पर यह उठता है कि कुरान की बात तो गलत नहीं हो सकती, कुरान की बात अपनी जगह पर परफेक्ट है, समझने वाली बात है कि नमाज का इतना अजीम फायदा है और कुरान की बात, अल्लाह की बात सच्ची है, मगर यह फायदा हमारे अंदर क्यों नजर नहीं आता। सवाल तो यह है, यही बात समझने की आज के खुतबे में है कि फिर यह फायदा, इतना अजीम फायदा जो कुरान में जिक्र किया गया, यह फायदा हमारे अंदर नजर क्यों नहीं आता। दरअसल देखिए, यह फायदा इसलिए नजर नहीं आता क्योंकि नमाज की सबसे असल चीज जो होती है ना, वो हमारी नमाज में नहीं है, और वो है नमाज की रूह, खुशू और खुजू। नमाज की रूह, जैसे हमारी बॉडी है ना, हमारे बॉडी के अंदर, जिस्म के अंदर रूह है, यही रूह जब एक दिन निकाल ली जाती है तो इस बॉडी की कोई अहमियत रहती नहीं रहती है। हम इस बॉडी को क्या करते हैं, सुन्नत तरीके से गुसल वगैरह दे करके कफना कर चले आते हैं, क्योंकि अब दुनिया के लायक इस बॉडी का कोई मतलब नहीं रह गया क्योंकि इसके अंदर रूह नहीं है। ऐसे ही बेआईन ही हमारी नमाज के अंदर अगर खुशू और खुजू ना रहे, जो नमाज की रूह है, अगर वो रूह गायब हो जाए तो हमारी नमाज का कोई मतलब नहीं रहता, वो सिर्फ और सिर्फ उठक बैठक की एक चीज रह जाती है। बस सिर्फ आप रुकू सजदा कर लेते हैं बस, और कोई चीज उसमें नहीं रह जाती, वो खत्म हो जाती, उसका मतलब ही नहीं रह जाता है। अब समझने वाली बात यह है कि देखो, वैसे ही आज मुसलमानों के तबकात में, बस्तियों के अंदर नमाज पढ़ने वालों की तादाद बहुत कम है, फिर उन नमाज पढ़ने वालों की जो तादाद थोड़ी सी है उनमें सुन्नत तरीके से नमाज पढ़ने वालों की तादाद और कम है, फिर सुन्नत तरीके से नमाज पढ़ने वालों की तादाद में खुशू और खुजू के साथ नमाज पढ़ने वालों की तादाद और कम है। कुल मिला करके मुख्तसरन बहुत कम ही लोग हैं जिनकी नमाजों में शायद ही खुशू और खुजू पाया जाता हो। इसीलिए हमारी जिंदगियों के अंदर नमाज से कोई बदलाव नहीं आता। नमाज भी पढ़ते हैं बाकी सारे काम करते हैं, नमाज भी पढ़ते हैं झूठ भी पकते हैं, नमाज भी पढ़ते हैं गीबत भी करते हैं, नमाज भी पढ़ते हैं रिश्वतखोरी भी करते हैं, नमाज भी पढ़ते हैं पड़ोसियों को सताते हैं, नमाज भी पढ़ते हैं खुराफात भी करते हैं। नमाज पढ़ने के साथ साथ सारी चीज़ें हम लोग कर रहे हैं। नमाज का जो फायदा होना चाहिए वो फायदा हमारी जिंदगियों के अंदर नजर नहीं आता है, क्योंकि नमाज की असली चीज, नमाज की रूह, खुशू और खुजू हमारे अंदर मौजूद नहीं होता है। अब सवाल ये है कि खुशू और खुजू किसे कहते हैं, क्योंकि जब जानेंगे तभी तो लाएंगे। खुशू असल में कहते हैं मुफस्सिर कुरान अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु की तफसीर के मुताबिक, अल्लाह से डरते हुए नमाज पढ़ना। खुशू का मतलब अल्लाह से डरते हुए नमाज की अदायगी करना। अब सब लोग कहेंगे हर कोई नमाज अल्लाह के डर से पढ़ रहा है, बिल्कुल गलत। अल्लाह के डर से नमाज पढ़ने का मतलब यह होता है कि आदमी इतने बेहतरीन तरीके से नमाज पढ़े कि गोया वो अल्लाह ताला के सामने ठहरा हुआ है। यही इबादत की कैफियत होनी चाहिए कि गोया वो अल्लाह को देख रहा है या अल्लाह उसको देख रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही बात तो हदीस के अंदर कही, अंत अबुदल्लाह कअन्नक तराहु फइन लम तकुन तराहु फइन्हु यराक, कि तुम अल्लाह की इबादत इस तरह करो गोया तुम अल्लाह को देख रहे हो। अगर ये कैफियत नहीं है तो दूसरी कैफियत होना जरूरी है कि अल्लाह तुम्हें देख रहा है। एक मिसाल मैं दूं समझाने के लिए, जो लोग नहीं समझ सकते हैं ना उनको जरा मिसालों से मैं समझाना चाह रहा हूं। अगर आप किसी बड़े ऑफिसर के पास जाएं कोई बातचीत करने के लिए, ऑफिसर आपकी तरफ देख रहा है, अल्लाह की जात तो बहुत आला बहुत अरफा है, सिर्फ समझाने के लिए कह रहा हूं, आप उससे गुफ्तगू कर रहे हैं, क्या आपका ध्यान उस वक्त कहीं और जाएगा, कौन सा सवाल ना पूछने सामने वाला। फिर एक हैबत भी होती है वहां पर, सामने आप बैठे हुए हैं पूरा उसकी तरफ देख रहे हैं, वो आपकी तरफ देख रहा है, आप गुफ्तगू कर रहे हैं, आपका जहन इधर उधर नहीं जा रहा है। ये कैफियत नमाज के अंदर जरूर भी जरूर होनी चाहिए कि अल्लाह ताला के सामने हम ठहरे हुए हैं, लेकिन हमारी नमाजों के अंदर ये कैफियत ही नहीं होती है। जो अल्लाह का डर होना चाहिए वो होता ही नहीं है। हम नमाज में तो रहते हैं,
जिस्मानी तौर पर, मगर दिमाग हमारा कारोबार में, दिमाग हमारा मस्जिद के गेट से बाहर, दिमाग हमारा कहीं और रहता है, बीवी में, बच्चों में, कारोबार में, दुनिया के मशागिल में, दूसरी चीज़ों में। ये अल्लाह के तकवे के खिलाफ है और खुशू के खिलाफ। खुशू अल्लाह ताला से डरते हुए नमाज की अदायगी करना, और खुशू आजजी और इनकसारी के साथ नमाज पढ़ना। आजजी इनकसारी के साथ नमाज एक ऐसी इबादत है कि आदमी जो है अपनी आजजी की आखिरी हद तक जाता है। अपनी नाक, पेशानी, जिस्म का सबसे अजीम हिस्सा, अपना चेहरा अल्लाह के हुजूर में झुका देता है। लेकिन सिर्फ चेहरा झुकाने से, सिर्फ जिस्म झुकाने से बात नहीं बनती है, दरअसल वहां दिल भी झुकना चाहिए। और दिल हमारा नहीं झुकता है, हम सजदे में तो होते हैं, जबान से सुभान रब्बियल आला भी कह रहे होते हैं, लेकिन दिमाग कहीं और होता है। यह खुशू और खुजू से अपोजिट चीज है। यही चीज हमारी नमाजों के अंदर नजर नहीं आती है। मैं चंद वाकयात आप लोगों को सुनाना चाहता हूं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, सहाबे किराम की, कि उनकी नमाजों की कैफियत क्या थी, फिर हम अंदाजा लगाएं कि उनकी नमाजों का आलम क्या था, हमारी नमाजों का आलम क्या है। अम्मा आयशा रदियल्लाहु तआला अन्हा हदीस बयान करते हुए कहती हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे बिस्तर पर मौजूद थे, थोड़ी देर लेटे रहे, फिर उठे, नमाज के लिए खड़े हो गए, नमाज में मशगूल हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो कयाम में इस कदर रोए, इस कदर रोए, इस कदर रोए कि दाढ़ियों से आंसू होते हुए सीने तक पहुंच गए। रुकू में भी वही कैफियत, लंबा रुकू, लंबा सजदा, लंबी तशहुद, सलाम फेरने के बाद भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रो रहे थे। ये नमाज की कैफियत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी। अम्मा आयशा रदियल्लाहु तआला अन्हा कहती हैं कि मैंने बाद में पूछा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके अगले पिछले सारे गुनाह माफ़ हैं, आप इतने अजीम मर्तबे पर हैं, फिर इतनी मेहनत, इतना रोना किस लिए? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा ना बनूँ? इतनी सारी चीज़ें जो अल्लाह ने मुझे दे रखी हैं, क्या मैं शुक्रगुजार बंदा ना बनूँ? ये हमारे नबी की नमाज की कैफियत थी, है ना, नमाज की कैफियत थी। अच्छा, एक चीज और गौर करने की बात है, सिर्फ एक सवालिया चीज मैं आप लोगों के सामने कहना चाह रहा हूं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नमाज में रोने की जितनी भी बातें हैं ना, वो सब कयामुल लैल में ही आप देखेंगे, नफली इबादतों में भी देखेंगे। फराइज में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज्यादा नहीं पाएंगे। हो सकता कोई हदीस हो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फर्ज नमाज और लंबा रुकू किए, और लंबा सजदा किए, इतनी देर तक रोए, फर्ज नमाजों में नजर नहीं आता। तन्हाई की इबादत, वो असली इबादत होती है, तन्हाई वाली इबादत। कयामुल लैल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जितनी बातें मिलेंगी इस ताल्लुक से कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खूब रोए, खूब रोए, खूब आंसू बहाए, वो सब आपको किस में मिलेगा? कयामुल लैल की इबादत में, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कयामुल लैल की इबादत में। तो बहरहाल ये तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज थी। चलिए सहाबे किराम की नमाज हम देखते हैं। सहाबे किराम की नमाज में बड़ी बड़ा मशहूर वाकया है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है जंग से वापस आ रहे हैं, रास्ते में एक जगह पड़ाव किया, वहां ठहरे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि रात में पहरादारी कौन करेगा? दो सहाबे किराम को तैयार किया गया, अम्मार बिन यासिर रदियल्लाहु तआला अन्हु और उबैदा बिन बशीर रदियल्लाहु तआला अन्हु। दोनों सहाबी जो है पहाड़ पर चढ़ गए और वहां पर जो है लोगों की निगरानी करने लगे कि इधर उधर से कोई नया बंदा ना आए, अटैक वगैरह ना हो, सब महफूज रहे। अब दोनों लोग जाग रहे हैं, आपस में दोनों लोगों ने तय किया कि दोनों लोग क्यों जागे, दोनों लोग साथ में जागेंगे, अचानक नींद आएगी, दोनों लोग सो जाएंगे। ऐसा करो, एक जागते हैं, एक सोते हैं, फिर सोने वाला जागेगा, फिर जो जागने वाला सो जाएगा, बारी बारी इस तरीके से पहरादारी करते हैं। अब उबाद बिन बशीर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु पहरेदारी के लिए ठहरे हुए हैं और अम्मार बिन यासिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु सो रहे हैं, आराम फरमा रहे हैं। उबाद बिन बशीर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु सोच रहे हैं, मैं जाग रहा हूँ, सिर्फ जाग रहा हूँ। हालांकि उनका जागना भी इबादत, वो किस लिए जाग रहे थे? लेकिन सोचिए सहाबे किराम में इबादत का तसव्वुर, नेकी कमाने का जज्बा कि मैं ऐसे खाली पीली क्यों जागूं, चलो नफली नमाज पढ़ता हूं। नमाज के लिए ठहर गए, नमाज पढ़ रहे हैं, सूरतुल कहफ की तिलावत कर रहे हैं। दुश्मन आया, दुश्मन ने तीर चलाई, तीर लगा, तीर निकाल करके रख दिया, नमाज पढ़ रहे हैं। फिर तीर लगा, फिर तीर निकाल करके नमाज पढ़ रहे हैं, फिर तीर लगा। तीन तीर जब लगे तो जा करके जो है नमाज को मुख्तसर करके सलाम फेर दिया और फिर जा करके अम्मार बिन यासिर रदियल्लाहु तआला अन्हु को जगाया। वो उठे, देखा ये तो खून से तरबतर हैं,
इनको कई तीर लग चुके हैं, दुश्मन जा चुका है, लेकिन ये घायल हो चुके हैं। कहा, मेरे भाई, मुझे जब पहला तीर लगा था तभी बता देना चाहिए था, तीर तीन लगने के बाद बता रहे हो। कहा कि भाई, बात यह है, मैं नमाज में था, सूरतुल कहफ पढ़ने में मुझे इतना मजा आ रहा था कि नमाज छोड़ने का दिल नहीं बोल रहा था। अगर मुझे ये ख्याल ना होता कि कहीं मैं मर ना जाऊं और जो जिम्मेदारी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है मुझे पहरेदारी की, उस जिम्मेदारी से कोताही हो जाएगी, अगर ये एहसास ना होता, तीर खाते खाते मर जाता लेकिन नमाज नहीं छोड़ता। ये नमाज की कैफियत थी साहबे किराम की, सोचिए ये नमाज की कैफियत थी। आगे तो सुनो, रबी बिन खैसम रजी अल्लाह तआला अन्हु मशहूर सहाबी हैं। नमाज कितनी महबूब लोगों के लिए, कितनी महबूब। खड़े हुए नमाज की अदायगी कर रहे हैं, सामने घोड़ा बंधा हुआ है, कुछ ही दूर पर चोर आता है, घोड़ा लेकर के चला जाता है, नमाज नहीं तोड़ते हैं। बाद में लोग बोलते हैं कि अफसोस, आपका घोड़ा चला गया, अच्छा घोड़ा था। तो कहते हैं कि हाँ, मुझे महसूस हुआ कोई लेकर के जा रहा है, क्योंकि सामने की बात थी। मुझे फिर आपने रोका क्यों नहीं, आपने टोका क्यों नहीं, चिल्लाए क्यों नहीं, पकड़ा क्यों नहीं चोर को? तो कहा, दरअसल मैं नमाज पढ़ रहा था और मेरे घोड़े से कहीं ज्यादा अजीज मुझे मेरी नमाज है, इसलिए जो अजीज चीज थी उसको मैंने नहीं छोड़ा और घोड़े को जाने दिया। हालांकि मसला यह है कि वो तोड़ करके चोर को पकड़ सकते थे, जायज और दुरुस्त है, लेकिन अपने अपने ईमान की बात, उनको घोड़े से कहीं ज्यादा प्यारी चीज नमाज दिखी, इसलिए नमाज को नहीं तोड़ा, घोड़े को जाने दिया, घोड़ा दोबारा आ जाएगा, कोई बात नहीं, मगर ये नमाज जो पढ़ रहा हूं मैं, इसकी लज्जत को नहीं छोड़ना चाहता हूं। ये सहाबे किराम की नमाज थी। इसी तरीके से मुस्लिम बिन यसार रदियल्लाहु तआला अन्हु सहाबी हैं, घर में आग लग गई, नमाज पढ़ रहे हैं साहब, घर में आग लगी हुई है, घर के हिस्से में, और घर बहुत बड़ा भी उस वक्त नहीं होता था, घर में आग लग गई, नमाज में मशगूल, पड़ोसी आकर के आग को बुझा दिए, सलाम फेरने के बाद इनको मालूम हुआ घर में आग लग गई थी। जबकि आग लगती है तो लोग चीखते हैं, चिल्लाते हैं, पानी ये करो वो करो, बचाव की तदबीरें करते हैं, शोर गुल होता है, मगर नमाज में इतने मशगूल कि इनको जो है नमाज के सिवा कुछ दिखाई नहीं दे रहा। और यहां हमको जर्रा अगर गर्मी भी लगी ना तो फौरन एहसास हो जाता है कि पंखा नहीं चालू किया गया है ना। कितने सारे लोग, अब ये सही या गलत की बात मैं नहीं कर रहा हूं, मैं ईमान की बात कर रहा हूं और नमाज की बात कर रहा हूं कि सलाम फेरने वाले हैं इमाम, नमाज जमात छूटने वाली है, मगर खटका वो देखते हैं पंखा कौन सा है, उसी में ढूंढते ढूंढते कभी कभी सलाम फेर देते हैं, यानी जमात चली गई, उनको इंफरादी तौर पर नमाज पढ़नी है। अब ये कैफियत होती है, जितनी सहूलतें हमको मिलती जाती है ना, उस चीज के हम आदि होते जाते हैं। साहबे कराम का मामूल ये था कि अब्दुल्ला बिन जुबैर रदियल्लाहु ताला अन्हु एक साहबी हैं, वो नमाज में मशगूल हैं, उनका बच्चा चारपाई पर है, छत से एक सांप जो है बच्चे के ऊपर गिर पड़ता है, कहीं जा रहा था और वो सांप बच्चे के ऊपर गिर गया, बच्चे से लिपट गया, माँ ने देखा, चिल्लाया, लोग आए, बच्चे को बचाया, सांप को मारा, ईश्वर गुल होने के बाद, सलाम फेरने के बाद इन्होंने बीवी से कहा, मुझे कुछ ऐसा महसूस हुआ जैसे कई लोगों की आवाज़ें मेरे कान में पहुंची थी। तो कहा कि अल्लाह की पनाह, आपको कुछ नहीं पता, बच्चे के ऊपर सांप गिर गया था, जान खतरे में थी, अल्हम्दुलिल्लाह बच्चा महफूज है। तो कहा, अच्छा ये सब हो गया। सोचिए नमाज, यानी इनकी नमाजों के अंदर ऐसी क्या चीज़ थी कि ये कोई चीज़ दिखाई नहीं देती थी। जब अल्लाह से कनेक्ट हो जाते थे, अल्लाह से जुड़ जाते थे, फिर कोई चीज उनको नजर नहीं आती थी। और हमको दो आदमियों के बाद भी कौन सा आदमी क्या कर रहा है हमको नमाज में पता रहता है, बाजू वाला क्या कर रहा है वो भी मालूम है, उसके बाजू वाला क्या कर रहा है वो भी मालूम है, बसा औकात आगे पीछे सबकी खबर हमको नमाज के अंदर होती। कितने सारे लोग हमारे भाई हैं, नमाज के अंदर ठहरे तो हुए हैं मगर उनके निगाहें इधर उधर घूम रही हैं, ये नमाज में। ऐसी नमाज का कोई फायदा नहीं है मेरे भाई। नमाज की असल चीज है खुशू और खुजू की रूह, जब तक रूह नहीं होगी कोई फायदा नहीं होगा, जान लीजिए नमाज का। और ये आयत अपनी जगह पर मुसल्लम है, अल्लाह का ये कानून अपनी जगह पर बिल्कुल साबित है, इन सलात तनहा अनिल फाशाई वल मुनकर, कि नमाज इंसान को बेहयाई और बुरे कामों से रोक देती है। अगर सही से नमाज पढ़ेंगे, जैसी नमाज पढ़नी चाहिए, तो ये रिजल्ट हमें जरूर नजर आएगा। और अगर नमाज यूं ही पढ़ लिए, जैसा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि एक आदमी आता है वो कौवे के ठोंक की तरह टुक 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 करके जो है सजदे करके चला जाता है, ऐसी नमाज का कोई फायदा नहीं होता।
जब हम नमाज पढ़ें तो नमाज के अंदर खुशू और खुजू का होना बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अल्लाह की याद होनी चाहिए, क्योंकि नमाज कायम किस लिए करते हैं? अल्लाह की याद के लिए। अक़िमिस सलात लिज़िक्री, अल्लाह ने कुरान में कहा है कि नमाज मुझे याद करने के लिए कायम करो। और हम नमाज के अंदर किसको याद कर रहे होते हैं? अपने कारोबार को याद कर रहे होते हैं। हम नमाज में किसको याद कर रहे होते हैं? दुनिया के मशागिल, अभी ये करना है इसके बाद, अभी ये करना है इसके बाद, अभी ये करना है इसके बाद, ये सारी चीज़ें हमारे दिलो दिमाग के अंदर गर्दिश करती रहती हैं, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन की याद से हम गाफिल हो जाते हैं। अभी आप देखो कितने सारे लोग हैं, वैसे मस्जिदों के अंदर वाकया होता है कि इमाम जो है सहव कर दिया, चार रकात की नमाज थी, तीन ही रकात पढ़ाया इमाम, गलती हो जाती है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी गलती हुई, तीन ही रकात पढ़ाई, पीछे वाले इतने सारे मुसल्ली हैं, एक रकात के बारे में वो शक में हैं सारे लोग कि बोलूं कि ना बोलूं, शायद छूटी है कि नहीं छूटी है। क्यों? क्योंकि नमाज में दिमाग ही नहीं था, ध्यान नमाज में था ही नहीं, इसलिए बोलें कि ना बोलें, एक रकात छूटी है कि नहीं छूटी है, ऐसा सलाम फिरने के बाद सब एक दूसरे से मशवरा करते हैं, हाँ ऐसा लगा कि एक रकात शायद कम पड़े, हाँ ऐसा लगा कि, तब इमाम साहब को जो है बतलाते। नमाज के अंदर अक्सर लोगों का ध्यान ही नहीं होता किस रकात में हम लोग हैं, नमाज पढ़ रहे हैं तो नमाज के अंदर ही रहें, ताकि अगर इमाम से सौ हो तो फौरन सुभान अल्लाह कह करके इमाम को इत्तला कर दे कि हाँ गलती हुई है, एक रकात अभी और बाकी है, एक रकात और पढ़नी है। अच्छा चलिए, नमाज के अंदर खुशू और खुजू कैसे पैदा करें? हमने इस बात को तो जान लिया कि नमाज की असल रूह खुशू और खुजू है, अगर ये नहीं है तो नमाज का कोई मतलब नहीं है। लेकिन ये चीज़ हम अपनी नमाजों के अंदर कैसे लाएं? मुख्तसरन वक्त ख़त्म हो चुका है, दो तीन बातें मैं आप लोगों के सामने रखूँगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक नुस्खा बताया है, इतना प्यारा नुस्खा है कि अगर ये हमारे दिमाग के अंदर दाखिल हो जाए ना, दिल के अंदर पेवस्त हो जाए ये नुस्खा, तो इंशाल्लाह कोई भी नमाज हमारी खुशू और खुजू से खाली नहीं रहेगी। बस सिर्फ एक हदीस पर अमल, बड़ी छोटी हदीस है, छोटी हदीस, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था सल्ली सलात मुअद्दा, आप सल्लम ने फरमाया था कि जब तुम नमाज पढ़ने लगो तो ये सोचो मेरी जिंदगी की ये आखिरी नमाज है, इसके बाद मुझे शायद नमाज पढ़ने का टाइम नहीं मिलेगा, यानी यही लास्ट चांस है, ऐसी नमाज मुझे पढ़नी है कि बस ये आखिरी ही नमाज है, इसके बाद शायद मुझे चांस ना मिले। सोचो अगर ऐसी ये कैफियत दिलो दिमाग के अंदर हो, जैसे एक मिसाल मैं दूं कि एक आदमी है, बड़ा ऑपरेशन उसका होने वाला है, अभी वो चल फिर रहा है, अभी नमाज पढ़ रहा है वो, और उसको बता दिया गया है कि इस ऑपरेशन में आप मर भी सकते हैं, जी भी सकते हैं, जिंदगी मौत कोई चांस नहीं है, डॉक्टर भी हाथ उठा दिए, हम कर तो रहे हैं लेकिन बस ऊपर वाले के भरोसे पर। अब वो आदमी ऑपरेशन थिएटर में जाने से पहले दो रकात नमाज पढ़ता है, अब आप सोचिए वो दो रकात नमाज उसकी कैसी होगी, कैसी होगी उसकी, किस तरह अल्लाह से मांगेगा कि अल्लाह जिंदगी चाहता हूं या अल्लाह सेहत चाहता हूं, क्या कैफियत होगी? मेरे हिसाब से वो दो रकात उसकी नमाज ना पूरी जिंदगी के नमाजों पर भारी होगी उसकी दो रकात नमाज, क्योंकि अब क्या होगा उसको कुछ पता नहीं है, उसको बस खबर दिखाई दे रही होगी, वो मनाजिर दिखाई दे रहे होंगे कि मेरे इंतकाल के बाद मेरे बच्चे रो रहे हैं, बीवी रो रही है, घर वाले रो रहे हैं, मुझे गुसल दिया जा रहा है और जो है ऐलान करके लेकर जाया जा रहा है कब्रिस्तान में दफनाने के लिए, वो सारे मंजर उसके सामने गर्दिश कर रहे होंगे और अल्लाह रब्बुल आलमीन से बात कर रहा होगा। ये कैफियत हर नमाज के अंदर अगर हो तो सोचो हमारा दिमाग कहीं और जाएगा। आप सल्लम ने इसीलिए कहा सल्ली सलात मुअद्दा, नमाज को इस तरह पढ़ो कि गोया जिंदगी की आखिरी नमाज है, इसके बाद कोई चांस नहीं मिलने वाला। तो खुशी और खुजू हासिल करने का पहला फार्मूला। दूसरा, हम जब नमाज पढ़ते हैं ना, नमाज के अंदर बहुत सारी दुआएं, उन दुआओं का तर्जुमा याद कर लें और तर्जुमे के साथ जहन में उस दुआ को जो है पढ़ें। अगर हम एक दुआ पढ़ रहे हैं रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार, तो इसका तर्जुमा भी हमारे दिमाग के अंदर गर्दिश कर रहा हो, सिर्फ जबान से बोले नहीं बल्कि तर्जुमा भी हमारे दिमाग के अंदर घूम रहा हो। ऐसे ही नमाज की सारी दुआएं जो हम पढ़ें ना, तो उसका तर्जुमा भी हमें मालूम हो, ताकि जहन इधर उधर ना जाए, जबान अल्लाह के जिक्र में हो और दिमाग और दिल भी अल्लाह ताला की याद से कनेक्ट हो, जुड़ा हुआ हो। ये दूसरा फार्मूला। तीसरा क्या है? तीसरा ये है कि बाहर की जो जिंदगी होती है ना, मस्जिद से बाहर की जिंदगी, उसको लगवियात से महफूज रखें, लगो काम ना करें। देखो कुरान मजीद से मैं हवाला देता हूं, इस बात को मैं समझाता हूं, समझो जरा। अल्लाह ताला ने सूरह अल मोमिनून, कुरान में एक सूरह है, सूरह अल मोमिनून गालिबन 23 नंबर की सूरह है।
अल्लाह ताला ने उसके अंदर बतलाया है शुरुआत की आयतों में कि मोमिन आदमी कामयाब कैसे हो सकता है, कामयाब आखरत की कामयाबी कैसे मिल सकती है। अल्लाह ने वो जिक्र किया, अल्लाह ने कहा कद अफलहल मोमिनून, यकीनन मोमिन कामयाब हो गए। कौन से मोमिन, कौन से ईमान लाने वाले? अल्लज़ीन हुम फी सलातिहिम खाशिऊन, जिनकी नमाजों के अंदर खुशू होता है। नमाज सिर्फ पढ़ते नहीं है, अल्लाह ने कहा जो नमाज पढ़ते हैं वह कामयाब हो गए, नहीं, जो नमाज पढ़ते तो हैं वो तो मुसलमान को पढ़ना ही पढ़ना है, लेकिन जिनकी नमाजों में खुशू होता है वो मोमिन कामयाब हो गए। अच्छा, खुशू की बात अल्लाह ने की, फिर उसके बाद की आयत के अंदर अल्लाह ने कहा वल्लज़ीनहुम अनिल लगव मुरिज़ून, जो लघु चीज़ों से एराज करते हैं, ऐसी चीज़ें जो फालतू हैं, कोई मकसद ही नहीं, कोई मतलब ही नहीं, खाली वक्त की बर्बादी है, ऐसी चीज़ों से अपने आप को बचाते हैं वो कामयाब हो जाते हैं। नमाज के फौरन बाद अल्लाह ने कहा कि लघु चीज़ों से अपने आप को बचाते हैं। अब मैं मिसाल दूं, एक आदमी है, एक नौजवान है, दुकान पर बैठा हुआ था, कहीं दूसरे घर पर बैठा हुआ था, मैच देख रहा था, मैच, एक मिसाल दे रहा हूँ, इसे समझो, मैच देख रहा था वो। अब उसको बड़ा मज़ा आ रहा था, यू नो वो मार रहे हैं, उन्होंने सिक्स, उन्होंने फोर, ये हो रहा, वो हो रहा, ये टीम आ रही जा रही, वो सारी चीज़ें वो देख रहा है। अचानक अजान हुई, है ना, अजान हुई, चलो अल्हम्दुलिल्लाह नमाज का पाबंद वो है, नमाज वो पढ़ता है। उसने क्या किया, ओफ अजान हो गई, है ना, अभी बस पाँच ओवर और बाकी था, बहरहाल कि फिर भी उसको नमाज पढ़ने के लिए जाना है, मोबाइल उसने बंद किया या टीवी बंद किया, मस्जिद के अंदर आया। अब वो नमाज के लिए ठहरता है, उसके दिलो दिमाग में क्या होगा, उसके दिलो दिमाग में आखिर कौन सी चीज चल रही होगी? जाहिर सी बात है, यही कि अभी उन्होंने कितना मारा होगा रन, कौन विकेट गया होगा, कौन नया प्लेयर खेलने के लिए आया होगा, क्योंकि वही चीज वो आया अपने दिलो दिमाग के लिए अंदर लेकर के, तो जाहिर सी बात है वही सारे गेम उसके दिलो दिमाग के अंदर चल रहे हैं। इसीलिए अल्लाह ने कहा बाहर की जिंदगी अगर खुराफात से पाक रखोगे तो नमाज के अंदर जो इबादत करते हो उसका मजा तुम्हें मिलेगा। और जब हमारी नमाजों के अंदर ये चीज आएगी कि बाहर की जिंदगी भी पाक साफ, फिर मस्जिदों के अंदर आए तो नमाजों के अंदर खुशू और खुजू, तो ये नमाज इंशाल्लाह हमारी जिंदगियों पर असरअंदाज होगी और ऐसी ही नमाजों से जिंदगी हमारी बदलेंगी। वरना जो जिस किस्म की नमाजें हम लोग पढ़ रहे हैं इन नमाजों का कोई फायदा नहीं होने वाला है। नमाज वो पढ़नी है कि जिसके अंदर खुशू और खुजू हो, है ना, खुशू और खुजू, तभी वो नमाजें जो है हमारे लिए दुनिया और आखरत दोनों जगह की कामयाबी का जरिया बन सकती है। अल्लाह ताला हम तमाम लोगों को कहने सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए, बारी ताला हमें तौफीक दे कि हम नमाज की पाबंदी करें और हमारी नमाजों के अंदर खुशू और खुजू हो। बारी ताला हम तमाम लोगों को तौफीक दे गुनाहों से, मासियत से, मुनकरात से हम अपने आप को बचाएँ, अपने माशरे को बचाएँ, अपने अहल वयाल को बचाएँ, अच्छी तरबियत करें अपने औलाद की, माशरे के अंदर भी जो बुराइयां हैं उनको ख़त्म करने की कोशिश करें। बारी ताला हम में से जो हमारे भाई बीमार हैं, परेशान हाल हैं, उनकी बीमारियों को, परेशानियों को दूर फरमा दे, जो मुसीबत ज़दा हैं उनकी मुसीबतों को दूर फरमा दे। आमीन या रब्बल आलमीन।